आपका स्वागत है अंजना की सिंपल रसोई में। आज आपके लिए लेके आई हूँ पोहा की रेसिपी, जो कि आज मेरे बच्चों की फरमाइश की मम्मी आज पोहा बनाएंगे। पोहा बनाएंगे आज हम बिना प्याज लहसुन के, क्योंकि सावन का महीना चला है। हम लोग प्याज के इस्तेमाल नहीं करते, प्याज और लहसुन। ऑयल गर्म हो चुका है, अब इसमें राई डालनी है, थोड़े से ताज़ी कड़ी पत्ता, टमाटर। मैं यहाँ हरी मिर्च का कम मैं हरी मिर्च का